हर्षित भाई ने ये कार वॉश मशीन कहाँ से लाया और कितने की, चलिए आगे बताते हैं। हाँ तो राम राम भाइयों, स्वागत है आपका मेरे नए व्लॉग में। तो अभी टाइम हो रहा है सुबह के 5:30 और मैंने देखा है कि सुबह से गर्म पानी पीने से अपना शरीर तंदुरुस्त रहता है। तो फटाफट से मैंने पानी पिया और शूज़ की लेस को करा टाइट और फटाफट निकलते हैं घूमने के लिए। और हाँ, घूमने से पहले ये गाड़ी का स्विच भी ऑफ कर देते हैं क्योंकि अपने पास है इलेक्ट्रिक। और हाँ, इस बाहर देखते हैं कोई है या नहीं। यार सुबह सुबह तो कोई होगा नहीं, तो फटाफट अपन तो निकलते हैं अपने दोस्तों को लेकर घूमने के लिए। तो गाइस घूम के घर आने के बाद हम गए चौकी मैच खेलने। तुम खुद देखो, ये देखो, है मुझसे कोई स्मार्ट? बताओ, खुद नहीं, तुम खुद दे, सिस्टम पार देंगे। हाँ तो गाइस ये है वो मशीन जो कि हर्षित भाई ने फ्लिपकार्ट पे से बुलवाई है और इसका प्राइस है 1500, जो कि कार वॉश, बाइक वॉश कुछ भी कर सकते हो आप। तो अभी अपन इससे अपनी इलेक्ट्रिक को वॉश कर रहे हैं। हाँ तो गाइस अभी मैं आया हूँ हमारे गांव के हनुमान मंदिर, क्योंकि आज 2025 का लास्ट मंगलवार है। और फिर मैं निकल गया मामा जी के घर के लिए उसके लिए। हाँ तो गाइस फिर रास्ते में हमको मिली थी पुलिस, तो हमने तो साइड से निकाल दी गोए में से। मामा जी के घर पहुंचने के बाद हम गए टेमा गाँव एक पार्टी को पेमेंट करने बिना मामा के साथ। फिर पार्टी को पेमेंट करके हम आ गए घर की तरफ। गाइस कल की वीडियो में बताएंगे मामा जी के घर।